Hello class 3rd. Welcome to online classes of HPS. This is your English class. So take your English book. Open chapter number 4, page number 37. Cats and dogs. Cats and dogs कभी फ्रेंड्स नहीं होते, पता है ना। अब ये स्टोरी इसी के बारे में कि कब से वो लोग फ्रेंड्स नहीं बनते, पहले वो फ्रेंड्स थे। बोथ कैट्स एंड डॉग्स आर लविंग पेट्स, बहुत लविंग अच्छे पेट्स हैं, बट दे आर क्वाइट अपोजिट इन देयर नेचर, लेकिन वो दोनों अपने नेचर में अपोजिट हैं। अ डॉग एन्जॉयज रेसलिंग विद इट्स ओनर, बट अ कैट वुड रन अवे इफ ट्रीटेड रफली। अगर ओनर के खिलाफ ओनर को किसी ने टच किया हो या उसको कोई नुकसान हुआ तो उसके लिए उसको लड़ना पसंद है, लेकिन कैट खुद अगर उसके साथ कोई बिहेव अच्छा नहीं हुआ और रफली ट्रीटेड हो रहा हो तो भाग जाती है। डैट इज़ वाई कैट्स एंड डॉग्स कैन नेवर बी फ्रेंड्स, इसीलिए कभी भी वो फ्रेंड्स नहीं हुए। Here you will read an interesting story how cats and dogs became enemies of each other. यहाँ आपको स्टोरी दी गई है जिससे आपको पता चलेगा कि कैसे ये दोनों एनिमीज बने। There was a time when cats and dogs lived as friends. एक बार का टाइम है जब कैट्स और डॉग्स फ्रेंड्स की तरह रहते थे। They were not एनिमीज़, वो एनिमीज़ मतलब दुश्मन नहीं थे। दे एट एंड प्ले टुगेदर, वो एट मतलब खाना खाते थे और प्ले मतलब खेलते थे। टुगेदर मीन्स साथ साथ, खाना और खेलना एक साथ करते थे। बट देन दे बिकम बिटर एनिमीज़, लेकिन फिर बाद में बहुत कड़वे एनिमीज़ बन गए। बिटर मतलब जो गुस्से में, ग्रेट एंगर, एक दूसरे को पसंद नहीं करते हो। डू यू नो हाउ, क्या तुम जानते हो कैसे? रीड दिस स्टोरी एंड यू विल नो, तुम ये स्टोरी पढ़ोगे तब तुम्हें पता चलेगा कैसे ये लोग दुश्मन बने या कैसे एक दूसरे को पसंद नहीं करते। इन दोज डेज, उस समय, वन मिस्टर स्मिथ हैड अ डॉग एंड अ कैट। एक बार उस समय की बात है जब मिस्टर स्मिथ के पास डॉग और कैट थे एज अ पेट। द डॉग वॉज नेम ब्रूनो, डॉग का नाम था ब्रूनो। द कैट वॉज नेम किटी, और कैट का नाम था किटी। दिस कैट एंड द डॉग वर द बेस्ट ऑफ फ्रेंड्स। कैट्स और डॉग्स उस टाइम पर बहुत ही अच्छे दोस्त थे, फ्रेंड्स थे। They would kiss each other on the nose, nose पर किस करते थे। Bruno would say, "Oh Kitty, you are so pretty." Bruno किटी को कहता था कि ओ किटी तुम बहुत प्रिटी हो। And Kitty would say, "Bruno, you are so handsome." और ब्रूनो को वो कहती थी you are so handsome। दोनों एक दूसरे की तारीफ करते थे। Bruno and Kitty were faithful pets, दोनों ही बहुत फेथफुल, विश्वास के काबिल वाले पेट्स थे। किटी केप्ट हर मास्टर्स हाउस फ्री फ्रॉम माइस। किटी अपने मास्टर का जो हाउस है वो माइस, चूहों से बचाती थी। ब्रूनो कैप्टन सेफ फ्रॉम थीव्स, और ब्रूनो चोरों से बचाता था। बट देयर मास्टर वॉज अ बिग मिसर, लेकिन उनका जो मास्टर था वो बहुत मिसर था, मतलब वो उनके ऊपर पैसे खर्च ज़्यादा नहीं करता था, मनी माइंडेड था। ही डिडंट गिव द एनिमल्स इनफ टू ईट, वो उनको उतना अच्छा खाने को नहीं देता था जितना उनको ज़रूरत थी। वन डे बोथ ब्रूनो एंड किटी वेंट टू देयर मास्टर, दोनों मास्टर के पास गए एक दिन। सर, दे सेड, उन्होंने कहा, सर वी लव यू, हमें आप बहुत प्यारे हो।
वी कीप द माइस अवे फ्रॉम योर हाउस, हम आपके हाउस से माइस से फ्री रखते हैं। वी कीप इट सेफ फ्रॉम थीव्स, हम थीव्स से भी बचाते हैं। बट यू डोंट गिव अस गुड फूड, लेकिन आप हमें अच्छा खाना नहीं देते हो। यू मस्ट गिव अस अ बिग पीस ऑफ फ्रेश मीट एवरी डे, आपको हमें बड़ा सा पीस फ्रेश मीट का देना चाहिए, क्योंकि आप हमें नहीं देते हो, आप हमें खाने के लिए अच्छा नहीं देते हो। हम तो आपके घर में इतनी रक्षा करते हैं और चूहों से भी बचाते हैं, लेकिन आप हमें उतना अच्छा खाना नहीं देते। Now the master was a miser. He didn't want to spend on meat every day. अब मास्टर का माइंड तो बहुत माइजर था, बहुत छोटा था, मतलब मनी माइंडेड था, तो उसको पसंद नहीं था कि रोज़ रोज़ उसे मीट के लिए रोज़ उस पर खर्चा करें। सो ही ट्राइड टू बी क्लेवर, तो उसने क्लेवर बनने की उसने चतुराई करने की कोशिश करी। यू विल फॉल इल, ही सेड, इफ़ यू ईट मीट एवरी डे, उसने कहा कि तुम बीमार पड़ जाओगे अगर तुम रोज़ अच्छा मीट खाओगे। वी डोंट केयर सेड द एनिमल्स, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एनिमल्स ने कहा। एंड देयर इज़ वन थिंग मोर, और इसके अलावा एक बात और है। यू मस्ट साइन एन एग्रीमेंट, आपको एक एग्रीमेंट पे साइन करना होगा। यू मस्ट प्रॉमिस टू गिव अस मीट एवरी डे, आपको उस पर साइन करना होगा जिस पर लिखा होगा कि आप हमें रोज़ मीट दोगे। सो मिस्टर स्मिथ हैड टू साइन एन असाइनमेंट, तो उन्हें उस एग्रीमेंट पे साइन करना पड़ा। इन इट ही रोट दैट ही वुड गिव द एनिमल्स अ बिग पीस ऑफ मीट डेली, उस पर लिखा था कि वो रोज़ उनको बिग पीस ऑफ मीट का देगा डेली। किटी टुक द एग्रीमेंट एंड हाइड इट इन द लॉफ्ट, किटी ने वो एग्रीमेंट लिया और उसको छुपा दिया। हाइड मीन्स छुपा दिया, इन द लॉफ्ट, लॉफ्ट मीन्स स्मॉल स्टोर रूम अंडर द रूफ ऑफ हाउस, हाउस के नीचे की स्टोर रूम होता है उसमें। मिस्टर स्मिथ गेव द एनिमल्स मीट फॉर अ वीक, एक वीक तक तो उन्होंने एनिमल्स को मीट दिया। बट दैन ही सेड डैट मीट वॉज एक्सपेंसिव, फिर बाद में उन्होंने कहा कि मीट अब बहुत ज़्यादा महंगा हो गया, एक्सपेंसिव मीन्स महंगा। सो ही स्टॉप बाइंग मीट फॉर द एनिमल्स, तो उसने मीट खरीदना बंद कर दिया। ही अगेन स्टार्टेड गिविंग दैम ओनली ब्रेड एंड अ लिटिल ऑफ मिल्क, फिर उसने दोबारा उनको ब्रेड और मिल्क देना स्टार्ट कर दिया। बोथ ब्रूनो एंड किटी वर वेरी एंग्री, दोनों को बहुत गुस्सा आया। दे वेंट टू मिस्टर स्मिथ एंड सेड, वो मिस्टर स्मिथ के पास गए और बोले, सर यू प्रॉमिस टू गिव अस फ्रेश मीट एवरी डे, आपने प्रॉमिस किया था कि हमें रोज़ मीट दोगे, फ्रेश मीट दोगे, बट वेयर इज़ द मीट, लेकिन वो मीट कहाँ है? Did I make my promise? Asked Mr. Smith. क्या मुझे मेरा प्रॉमिस रखना चाहिए? Yes sir, you did. हाँ, ब्रूनो ने कहा। You even signed an agreement. आपने एक एग्रीमेंट पे भी साइन किया था। What agreement? कैसा एग्रीमेंट? Asked Mr. Smith. स्मिथ ने पूछा। I will show you. मैं आपको बताती हूँ, said Kitty. She at once ran to the loft. वो तुरंत ही लॉफ्ट की तरफ भागी। But Kitty couldn't find any agreement. लेकिन किटी को कोई भी एग्रीमेंट नहीं मिला। She found only small bits of paper there. उसको सिर्फ bits of paper मतलब टुकड़े मिले। The mice had nibbled the paper badly. Mice ने nibble मतलब दांतों से bits बनाना, bit into small bits.
द पेपर बैडली, पेपर को बहुत छोटे छोटे उसने टुकड़ों में कर दिया था। किटी केम बैक एंड टोल्ड ब्रूनो व्हाट हैड हैपन। वो वापस आई और उसने ब्रूनो को बताया क्या हुआ। द टू एनिमल्स ट्राइड टू आर्ग्यू विथ मिस्टर स्मिथ। मिस्टर स्मिथ से वो आर्ग्यू करना चाह रहे थे, बट ही डिडंट लिसन। नो एग्रीमेंट नो मीट, लेकिन उन्होंने नहीं सुना। उन्होंने कहा नो एग्रीमेंट नहीं है तो कोई भी मीट नहीं है। ब्रूनो वॉज नाउ वेरी एंग्री विथ किटी। अब ब्रूनो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया था किटी से। ही कॉल्ड हर केयरलेस, उसने उसको केयरलेस कहा। एंड इवन बाइट हर टेल, और उसने उसकी टेल को काट भी लिया था गुस्से में। यू डॉग, डिड यू बाइट माई टेल, क्या तुमने मेरी टेल को काटा? आज किटी अंग्रेजी गुस्से में उसने कहा। येस आई डिड, ग्राउल ब्रूनो, ब्रूनो ने गुर्राते हुए कहा। एंड आई विल किल यू एंड ईट योर फ्लैश, मैं तुम्हें अब मार दूंगा और मैं तुम्हारा फ्लैश खा जाऊंगा। किटी वॉज अफ्रेड, किटी बहुत डर गई थी। शी एट वंस bolted अप अ ट्री, फिर वो bolted मीन्स रन अवे क्विकली, ट्री के ऊपर भाग गई। फ्रॉम दैट डे ऑन, उस दिन के बाद से ही डॉग्स एंड कैट्स आर बिटर एनिमीज, डॉग्स और कैट्स कड़े दुश्मन बन गए। एंड फ्रॉम दैट डे ऑन कैट्स हैव हेटेड माइस, और उस दिन से ही कैट्स माइस को भी हेट करने लग गई थी। Did you like this story? Okay, now these are some new words. What you have to do, read the chapter first, watch this video again and again so that you will clear with the chapter, and do the new words in notebook. This is all for now. Goodbye and have a nice day.